सब्सक्राइब कीजिए मुस्सू फार्मेसी चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आप देख सकें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मुसद्दिक और आप देख रहे हैं चैनल मुस्सू फार्मेसी। आज हम देखेंगे बढ़िया ड्राई कफ सिरप वेंट्रोनास DX। इसका हम देखेंगे कंटेन, इसके यूजेज, इसके साइड इफ़ेक्ट और इसके डोज एज वाइज। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों, ये है एक बढ़िया ड्राई कफ सिरप वेंट्रोनास DX। इसकी MRP मेंशन है 66 रुपीज़ और ब्रांडिंग है अल्केन की। ये एक बढ़िया कंपनी है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में। ये सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर, फार्मेसी स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, ये एक नॉन नार्कोटिक ड्रग है, यानी नार्कोटिक ड्रग की कैटेगरी में नहीं आते, इसीलिए सेफ ड्रग है। दोस्तों, आप इस वीडियो को एंड तक देखें। आज हम इसमें देखेंगे मैकेनिज्म एक्शन, यूजेस और इसके साइड इफ़ेक्ट। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखें। दोस्तों, इसको एक बेस्ट ड्राई कफ सिरप बनाने में जो फार्मूला यूज़ है वो है CPM, यानी क्लोरफेनामाइन मैलिएट डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन फेनिलेफ्रिन। दोस्तों, इसका मैकेनिज्म एक्शन है ये है, यानी ये कैसे अपनी बॉडी में काम करता है। तो CPM क्लोरफेनामाइन मैलिएट ये एक एंटीहिस्टामाइन ड्रग है और इसीलिए ये नेचुरल सब्सटेंस यानी हिस्टामाइन को ब्लॉक कर देता है, जिसकी ब्लॉकेट की वजह से ये हेल्प करता है बॉडी के जो थोड़े अमाउंट में फ्लूइड है उसको ड्राई अप करता है, जिसकी वजह से रनिंग नोज, कॉमन कोल्ड, वाटरी आइज में रिलीफ मिलता है। और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन ये कफ सप्रेसेंट है और ये कफ को कम करता है, जो एयर पैसेज में इन्फेक्शन हो जाता है उसे ठीक करता है, जैसे साइनसाइटिस, कॉमन कोल्ड वगैरह। और फेनिलेफ्रिन ये नाक कान की स्वेलिंग को कम करता है, जिसकी वजह से बंद नाक और सांस लेने में जो तकलीफ़ होती है वो ठीक हो जाती है। दोस्तों, इसका यूजेस देखते हैं। आप इसे बेस्ट ड्राई कफ सिरप के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, बंद नाक में इस्तेमाल कर सकते हैं, साइनसाइटिस में, ब्रीथिंग इलनेस, कॉमन कोल्ड, फ्लू, वाटरी आइज, रनिंग नोज, ईचिंग ऑफ आइज, थ्रोट और सर्दी वाली खांसी में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इसको सिर्फ सर्दी में यूज़ नहीं कर सकते, ये उसके लिए सूटेबल नहीं है। दोस्तों, अस्थमेटिक पेशेंट इसको डायरेक्ट नहीं यूज़ कर सकते, ना ही ट्यूबरकुलोसिस पेशेंट, क्योंकि ये उनके लिए सूटेबल नहीं है। दोस्तों, अब देखते हैं इसका यूजेस। बच्चों के लिए जिनकी उम्र 6 से 17 साल के बीच में है, उनको 5 ml दिन में 3 टाइम खाने के बाद, और अडल्ट को यानी 18 साल से ऊपर वालों को 10 ml दिन में 3 टाइम खाने के बाद। और अच्छे रिजल्ट के लिए इसके पीने के बाद आप आधा घंटा तक पानी ना पिएं, क्योंकि इसका असर गले में अच्छा रहता है और ये सारी इन्फेक्शन को गले में ख़त्म कर देता है। दोस्तों, जैसा मैंने पहले भी कहा था कि डॉक्टर की सलाह के बिना आप इसको ना लें। अगर आपको मेजर डिसीज़ है यानी हाइपरटेंशन, कार्डियक, ट्यूबरकुलोसिस, अस्थमा, तो आप डॉक्टर की सलाह लिए बगैर इसको ना लें। प्रेगनेंसी में भी इसे यूज़ नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, अब देखते हैं इसका साइड इफ़ेक्ट। अगर ये हाई डोज में लें तो ड्राउजीनेस, डिजीनेस, नौसिया, चक्कर आता है, ब्लड विजन धुंधला दिखाई देता है और गला मुंह सूख जाता है। और 6 साल की कम उम्र के बच्चों को इसे ना दें बिना डॉक्टर की सलाह के। तो बस दोस्तों, आज के लिए इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके लिए मैं इसी तरह रोज़ नया वीडियो हेल्थ रिलेटेड लाता रहूँगा। शुक्रिया।